ઓનલાઈન ક્લાસ મારફત શિક્ષણ આપવાનું આવશે જ્યાં સુધી યુનિવર્સિટી કેમ્પસ અને હોસ્ટેલ આસપાસ આજી વાતનો ઉપદ્રવ દૂર નહીં કરાય ત્યાં સુધી અનિશ્ચિત મુદત માટે ઓફલાઈન વર્ગો બંધ રહેશે તો સોમવારથી અનિશ્ચિત મુદત માટે ઓનલાઈન વર્ગો જ ચાલશે હાલ તો રાજ્ય બહારના મોટા ભાગના વિદ્યાર્થીઓ પોતાના ઘરે જતા રહ્યા છે યુનિવર્સિટીએ કેમ્પસમાં ફોગિંગ માટે જીएमसी અને એएमसी ની મદદ લીધી છે यूनिवर्सिटी कैंपस फोर्टी नाइन पॉइंट फाइव एकर्स है उसमें सिर्फ उस तरफ थोड़ा हॉस्टल गर्ल्स हॉस्टल कहाँ पर है उस तरफ थोड़ा टाउन में है उधर थोड़ा ये चालू हो गया वो स्पेशली गर्ल्स हॉस्टल के वो सराउंडिंग्स में है। उसमें वो लैंड से आ गए बहुत सारा वो लोग आके इमिडियटली वो क्या सोल्यूशन है वो सोल्यूशन वो लोग ट्रीटमेंट किया वो पूरा मिल मर गया बट फिर भी अगेन आफ्टर पाँच छः घंटे के बाद अगेन आ गए ऐसा बहुत सारा आने चालू हो गया तो क्या करेंगे ऐसा हो गया तो बच्चे बहुत परेशान हो गए हॉस्टल में रहने का वो अंदर थर्ड फ्लोर तक पहुँच जाते हैं वो एक्चुअली चल के चल के चल के वो वहां से एटलीस्ट बच्चे थोड़ा चला गए तो हम लोग इफेक्टिवली पेस्ट कंट्रोल कर सकते हैं थोड़ा थोड़ा बच्चा तो हॉस्टल में हाई तो चलेगा एटलीस्ट उन लोगों के रूम में जाके हम लोग कुछ सोलूशन उनको तो दे सकते हैं वो सोच के हम लोग ये दो दिन इफेक्टिवली पेस्ट कंट्रोल करेंगे उसके बाद ऑनलाइन क्लासेस हम लोग इंट्रोड्यूस कर लेंगे